हेलो स्टूडेंट्स आज मैं आप लोगों को बीकॉम लोग करवाने वाली हूँ तो यहाँ पे इस समय आप लोगों को ऐसा बोला गया है कि इन अ बुक ऑन एन एवरेज देर आर थ्री मिस प्रिंट इन फाइव पेजेस यूजिंग पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन फाइंड द नंबर ऑफ पेज हैविंग मोर देन टू मिस प्रिंट

यहाँ पे और एक ट्रिक है अगर इस तरह से आप लोगों को नहीं करना है तो क्या करना है अभी सिर्फ और सिर्फ पी देखिए ठीक है तो पी क्या है यहाँ पे तो वो है ऑलरेडी लिखा है कि थ्री मिस प्रिंट इन फाइव पेजेस ठीक है यानी कि थ्री बाय फाइव हो जाएगा तो यहाँ पे आप लोगों को जीरो पॉइंट सिक्स आंसर मिलेगा ठीक है तो अभी 0.6 ही रखे हम लोग क्या करेंगे मल्टीप्लाई 100 से नहीं करेंगे एन हमारा क्या है यानी कि टोटल पेजेस कितने 100 तो आप लोगों को ऐसा क्वेश्चन होगा कि इन टू हम लोग 100 भी करेंगे ठीक है तो अभी हम लोग नहीं करेंगे अभी हम लोग 0.6 ही रखेंगे ठीक है ये एक दूसरी ट्रिक है जो मैं आप लोगों को सिखा रही हूँ जो भी ये वीडियो को देख रहा है वो चैनल को सब्सक्राइब कर दो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना ठीक है तो अभी यहाँ पे आगे हम लोग क्या करेंगे तो फॉर्मूला लिखेंगे मगर उससे पहले यहाँ पे आप लोगों को क्या बोला है तो फाइंड द नंबर ऑफ पेजेस है यानी कि दो से ज्यादा हो तो इसको हम लोग किस तरह से लिखते हैं तो p ऑफ x इज ग्रेटर एन इक्वल टू टू ठीक है इस तरह से इसको हम लोग लिखते हैं तो यानी कि आप लोगों को इसमें क्या करना है तो वन में से माइनस करना है p ऑफ जीरो प्लस पी ऑफ वन ठीक है इस तरह से होगा इसके पहले वाले वीडियो में भी मैंने आप लोगों को सिखाया कि ये किस तरह से हम लोग करेंगे ठीक है तो यहाँ पे इस तरह से होगा गुजराती में आप सो पाना में पुस्तकों के ठीक है दो से ज्यादा आप लोगों को बोला गया है इसीलिए आप लोगों को क्या करना है वन में से माइनस करना है जीरो और वन ठीक है अगर दो से यहाँ पे मैक्सिमम दो होता ठीक है मैक्सिमम दो यानी कि यहाँ पे क्या होता एक्स इज लेस एन इक्वल टू टू होता तो यहाँ पे हम लोग क्या करते पी ऑफ जीरो प्लस पी ऑफ वन और प्लस करते पी ऑफ टू ठीक है इसमें से वन हम लोग माइनस नहीं करते मगर अभी यहाँ पे हम लोग इस तरह से करेंगे यहाँ पे एक्चुअली पी ऑफ टू भी आ जाएगा ठीक है ये लिखना रह गया है यहाँ पे तो इस तरह से यहाँ पे हम लोग करेंगे तो अभी क्या करेंगे हम लोग वन में से माइनस करेंगे अभी सब में हम लोग फॉर्मूला लिख देंगे तो ई टू का पावर माइनस एम ठीक है तो एम की जगह पे क्या है तो जीरो पॉइंट सिक्स इंटू जीरो सिक्स का पावर जीरो डिवाइडेड बाय जीरो फैक्टोरियल प्लस हो जाएगा e2 टू का पावर माइनस जीरो पॉइंट सिक्स इंटू जीरो पॉइंट सिक्स का पावर वन डिवाइडेड बाय वन फैक्टोरियल प्लस एड क्या हो जाएगा तो ई टू का पावर माइनस जीरो पॉइंट सिक्स इंटू जीरो पॉइंट सिक्स स्क्वायर हो जाएगा ठीक है डिवाइडेड बाय टू फैक्टोरियल इस तरह से यहाँ पे हम लोग लिखेंगे उसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे वन माइनस और अभी ई टू का पावर माइनस जीरो पॉइंट सिक्स कॉमन निकालेंगे ठीक है तो ई टू का पावर माइनस जीरो पॉइंट सिक्स निकाल लिया हम लोगों ने उसके बाद यहाँ पे क्या बचेगा तो वन आएगा प्लस यहाँ पे क्या आएगा तो जीरो पॉइंट सिक्स प्लस यहाँ पे क्या आएगा तो जीरो पॉइंट सिक्स का स्क्वायर ठीक है यानी कि जीरो पॉइंट सिक्स इंटू जीरो पॉइंट सिक्स तो आंसर क्या आएगा जीरो पॉइंट थर्टी सिक्स और डिवाइडेड बाय टू आएगा ठीक है ये आप लोगों को नीचे जो टू है ना वो भूलना नहीं है एग्जाम में वन माइनस अभी यहाँ पे क्या आएगा इ टू का पावर माइनस जीरो पॉइंट सिक्स है ठीक है तो उसकी वैल्यू आप लोगों को कितनी दी गई है तो वो है जीरो पॉइंट फाइव फोर एट एट ठीक है तो जीरो पॉइंट फाइव फोर एट एट आप लोगों को लिखना है उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को एलसीएम लेना होगा ठीक है तो टू हो जाएगा प्लस यहाँ पे जीरो पॉइंट सिक्स इंटू टू कितना हो जाएगा तो वन पॉइंट टू हो जाएगा प्लस यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है तो 0.36 लिखना है ठीक है डिवाइडेड बाय 2 हो जाएगा उसके बाद 1 माइनस यहाँ पे 0.5488 हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे क्या आएगा तो 2 प्लस 1.2 1.2 प्लस तो ये यह यहाँ पे आप लोगों को आंसर मिला ठीक है इसको डिवाइडेड बाय हम लोग टू कर देंगे तो यहाँ पे फाइनल आप लोगों को 1.78 आंसर मिलेगा ठीक है और इन दोनों का आप लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो इन टू हम लोग क्या करेंगे 0.5488 तो ये आप लोगों को आंसर मिलेगा 1 माइनस जीरो ठीक है तो इसको भी अभी हम लोग क्या करेंगे माइनस वन करेंगे तो आप लोगों का आंसर यहाँ पे कैल्सिम माइनस में आएगा क्यों आएगा माइनस में तो हम लोगों ने इसमें से वन को माइनस किया इसीलिए ठीक है तो अभी यहाँ पे फाइनल आंसर आप लोगों को कितना मिलेगा तो वो हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो टू थ्री वन थ्री सिक्स ठीक है तो अभी यहाँ पे ये जो ट्रिक है ना उसमें मैंने ऊपर क्या किया था मीन में तो एंड जो है वो इन टू नहीं किया था यानी कि मल्टीप्लाई नहीं किया था जीरो पॉइंट सिक्स के साथ ठीक है तो ये हंड्रेड जो बाकी था वो अभी हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे ठीक है तो यहाँ पे हो जाएगा इन टू हंड्रेड तो अभी हम लोग क्या करेंगे तो यहाँ पे इंटू हंड्रेड करेंगे तो आप लोगों को फाइनल आंसर क्या मिलेगा तो टू पॉइंट थर्टी वन थर्टी सिक्स ठीक है ये मिलेगा आप लोगों को इस सम का फाइनल आंसर ठीक है ये अलग ट्रिक थी जो मुझे आती थी तो मैंने आप लोगों को करवाई ठीक है आप लोग ये भी एग्जाम में कर सकते हो वो ये सही ही है ठीक है गलत नहीं होगी आपकी और हाँ यहाँ पे जो मैंने लिखा है ना कि पी ऑफ एक्स इज सिर्फ और सिर्फ ग्रेटर देन टू आ जाएगा ठीक है यहाँ पे इक्वल टू नहीं आएगा अगर इक्वल टू आता तो यहाँ पे हम लोग टू नहीं लिख सकते ठीक है तो इस तरह से यहाँ पे आप लोग करना है उसके बाद आगे मैं आप लोगों को સમ નંબર 11 કરાને વાલી હું ઠીક હે તો યહાં પે ઇસ સમ મે આપ લોગો કો ક્યા બોલા ગયા હે તો એસા હે કી અ ફેક્ટરી પ્રોડ્યુસ 0.5% ડિફેક્ટિવ આર્ટિકલ્સ ઇફ અ સેમ્પલ ઓફ 100 આર્ટિકલ આર્ટિકલ્સ ઇઝ ટેકન ફ્રોમ ધ પ્રોડક્શન ફાઇન્ડ ધ પ્રોબેબિલિટી ઓફ ગેટિંગ 2 ઓર મોર ડિફેક્ટિવ આર્ટિકલ્સ ઠીક હે 2 યા 2 યા 2 સે જ્યાદા ગુજરાતી મે વેરીત નો આપેલ છે કે એક ફેક્ટરી ની 0.5% વસ્તુઓ ખામીવાળી मालूम પડે છે જો 100 વસ્તુઓનો ફેક્ટરી सो so वस्तुओं ने एक निद निदर्श ले तो वस्तुओं खामी वाड़ी होनी संभावना शोधो ठीक है यहाँ पे वर्ड कौन सा यू यूज किया है तो टू और मोर डिफेक्टिव आर्टिकल्स ठीक है इसका मतलब यहाँ पे क्या होता है तो पी ऑफ X इज ग्रेटर एन इक्वल टू टू हो जाएगा ठीक है इस तरह से यहाँ पे साइन आप लोगों को मिलेगी तो यानी कि आप लोगों को क्या करना है अगर इक्वल टू टू हो ना तो आप लोगों को टू को नहीं लेना है तो किस तरह से हम लोग करेंगे वन माइनस ब्रेकेट में पी ऑफ वन प्लस पीओ सॉरी पी ऑफ जीरो प्लस पी ऑफ वन ठीक है इस तरह से आप लोगों को करना है अगर ये साइन में सिर्फ और सिर्फ ग्रेटर देन होता तो आप लोगों को टू लेना है अगर इक्वल टू है तो टू नहीं लेना है अभी मीन हम लोग किस तरह से फाइंड करेंगे तो एम इक्वल्स टू एन इन टू पी ठीक है तो यहाँ पे आप लोगों को एन कितना दिया गया है तो एन है हंड्रेड आर्टिकल्स ठीक है यानी कि हंड्रेड इन टू और पी कितना है तो जीरो पॉइंट फाइव परसेंट है ठीक है तो 0.5 परसेंट हम लोग कर देंगे तो यहाँ पे 100 इंटू जीरो परसेंट तो आप लोगों को क्या मिलेगा आंसर 0.5 ठीक है ये हो जाएगा आप लोगों का मीन उसके बाद हम लोग हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे फॉर्मूला लिख देंगे वन माइनस ब्रेकेट में e2 का पावर माइनस एम इंटू एम एम यहाँ पे उसके square, क्या आ जाएगा पावर में x हो जाएगा डिवाइडेड बाय x फैक्टोरियल प्लस यहाँ पे e2 का पावर माइनस एम एम का पावर एक्स डिवाइडेड बाय एक्स फैक्टोरियल ठीक है दोनों में सेम ही फॉर्मुला आ जाएगा वन माइनस अभी यहाँ पे ई टू का पावर माइनस एम की जगह पे क्या लिखेंगे माइनस जीरो पॉइंट फाइव इंटू जीरो पॉइंट फाइव टू का पावर यहाँ पे एक्स यानी कि एक्स की x जगह पे जीरो लिखना है डिवाइडेड बाय जीरो फैक्टोरियल प्लस ई टू का पावर माइनस जीरो पॉइंट फाइव इंटू जीरो पॉइंट फाइव का पावर में वन आ जाएगा ठीक है क्यों क्योंकि यहाँ पे पी ऑफ वन हम लोगों ने लिया है इसीलिए ठीक है और डिवाइडेड बाय वन फैक्टोरियल हो जाएगा उसके बाद 1 माइनस यहाँ पे क्या बचेगा तो ई टू का पावर माइनस जीरो प्लस और यहाँ पे क्या बचेगा ई टू का पावर माइनस जीरो इन टू बचेगा उसके बाद वन माइनस यहाँ पे क्या आएगा तो ई टू का पावर माइनस जीरो पॉइंट फाइव की जगह पे वैल्यू कौन सी पुट करनी है तो जीरो पॉइंट सिक्सटी सिक्सटी फाइव ठीक है ये यहाँ पे आप लोगों को वैल्यू पुट करनी है एड यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे तो जीरो पॉइंट 6065 इनटू 0.5 करना है, ठीक है? उसके बाद 1 माइनस हम लोग करेंगे यहाँ पे ब्रैकेट में अगर 0.6065 ऐड करेंगे, यहाँ पे 0.6065 इनटू 0.5, ठीक है? तो यहाँ पे क्या मिलेगा? तो 0.6065 इनटू 0.5, तो आप लोगों को मिलेगा 0.30, 0.332 फाइव ठीक है इस तरह से हो जाएगा उसके बाद वन माइनस इन दोनों का प्लस करने पर क्या मिलता है तो प्लस जीरो पॉइंट सिक्सटी सिक्सटी फाइव ठीक है तो यहाँ पे मिल जाएगा ऑलरेडी जीरो पॉइंट नाइनटी नाइनटी सेवन और फाइव ठीक है तो इसमें से अगर हम लोग मा, वन माइनस करें तो आप लोगों को आंसर क्या मिलेगा तो जीरो पॉइंट जीरो नाइन जीरो टू फाइव ठीक है ये आंसर आप लोगों को यहाँ पे मिलेगा और ये इस सम का फाइनल आंसर हो जाएगा ठीक है उसके बाद मैं आप लोगों को यहाँ पे सम नंबर थर्टीन करवाने वाली हूँ तो यहाँ पे इस समय आप लोगों को ऐसा दिया गया है कि और मीन ऑफ पॉइसन वेरिएट इज एटी वन फाइंड इट्स एस डी फाइन द प्रोबेबिलिटी फॉर एक्स इक्वल टू जीरो गुजराती में रीतन आपेलू है कि पॉइसन विरण न मध्य जीरो पॉइंट एक है तो प्रमाणित विचलन शोधो आ वितरण बराबर जीरो बराबर बेटे संभावना शोधो ठीक है तो सबसे फर्स्ट आप लोगों को क्या फाइंड करना है एस डी फाइन करने के लिए बोला है ठीक है तो यहाँ पे पॉइसन डिस्ट्रीब्यूशन में क्या होता है तो मध्यक गुजराती में थे मध्यक बराबर विचलन ठीक है विचलन यानी कि एम इक्वल टू वी हो जाएगा ठीक है हो जाएगा मीन इक्वल टू वेरियंस ये दोनों इक्वल होता है ठीक है तो आप लोगों को अभी एस डी करना है इतने के प्रमाणित विचलन शोधवानु तो एस डी किस तरह से फाइंड करते तो उसका फॉर्मूला है अंडर रूट में एम आ जाएगा ठीक है तो यहाँ पे मीन और वेरिएंस तो दोनों सेम ही है तो वो आप लोगों को 0.81 दिया है ऑलरेडी तो अंडर रूट में 0.81 ठीक है तो यहाँ पे आंसर आप लोगों को क्या मिलेगा 0.81 का यहाँ पे हम लोग क्या क्यूब रूट निकालेंगे ठीक है सॉरी स्क्वेयर रूट निकालेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को 0.9 आंसर मिलेगा ये हो जाएगा यहाँ पे एस डी उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे पी ऑफ जीरो फाइंड करने के लिए बोला है ठीक है तो यहाँ पे पी ऑफ जीरो इक्वल टू ई टू का पावर माइनस एम है ठीक है तो एम की जगह पे आप लोगों को जीरो पॉइंट एटी वन लिखना है इन टू जीरो पॉइंट एटी वन और उसका पावर में यहाँ पे जीरो आ जाएगा डिवाइडेड बाय जीरो फैक्टोरियल ठीक है तो यहाँ पे इसकी जगह पे तो ऑलरेडी वन ही आ जाएगा तो ई टू का पावर माइनस जीरो पॉइंट एटी वन की जगह पे आप लोगों को वैल्यू कितनी दी गई है तो वो है जीरो पॉइंट फोर फोर नाइन ठीक है तो यहाँ पे जीरो पॉइंट फोर फोर नाइन आंसर हो गया आप लोगों का फर्स्ट का ठीक है उसके बाद सेकंड में यहाँ पे आप लोगों को क्या फाइंड करना है एक्स इक्वल टू टू फाइन करना है तो उसके लिए यहाँ पे एक्स इक्वल टू टू इक्वल टू यहाँ पे क्या हो जाएगा पावर माइनस जीरो पॉइंट एटी वन इंटू जीरो पॉइंट एटी वन का स्क्वायर हो जाएगा डिवाइडेड बाय टू फैक्टोरियल ठीक है इस तरह से यहाँ पे आप लोग करना है और इसकी यहाँ पे वैल्यू कितनी पुट करनी है तो जीरो पॉइंट फोर फोर नाइन ठीक है इंटू यहाँ पे हो जाएगा 0.81 का स्क्वायर कितना होता है वो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे तो 0.6561 ठीक है डिवाइडेड बाय यहाँ पे 2 फैक्टोरियल तो डिवाइडेड बाय 2 ही हो जाएगा उसके बाद इन, दो, इन दोनों का अगर हम लोग मल्टीप्लाई करें तो इन टू जीरो पॉइंट फोर फोर नाइन तो आप लोग का आंसर कितना मिलेगा जीरो पॉइंट टू नाइन फोर फाइव एट एट नाइन उसको यहाँ पे डिवाइड करना होगा टू से तो डिवाइडेड बाय टू तो यहाँ पे आप लोगों को फाइनल आंसर कितना मिलेगा तो वो हो जाएगा जीरो पॉइंट वन फोर सेवन टू नाइन फोर फोर फाइव ठीक है तो इतना यहाँ पे ये सेकंड नंबर का आंसर आप लोगों का हो जाएगा ठीक है तो जब भी आप लोगों को एग्जाम में इस टाइप का सम पूछा जाए तो आप लोगों को सॉल्व करना होगा तो यहाँ पे ये जो सम नंबर थर्टीन था वो कंप्लीट होता है आई होप यू अंडरस्टैंड एंड थैंक यू ऑल